शरियान ना फट जाए। अल्लाह ताला के एक और ख़ूबसूरत निज़ाम है, जो सेफ्टी लॉक हैं वो खुल जाता है, नाक मुंह से खून बहना शुरू हो जाता है। जब नज़ला ज़ुकाम लग जाता है तो फिर ना सेफ्टी वाल्व्स खुलने की ज़रूरत पड़ती है और ना ही आपके ब्लड प्रेशर बढ़ता है। रास्ते जो हैं वो खुल जाते हैं, आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। इस ज़माने के अंदर जो बड़े बड़े अमराज हैं, जैसे फालज है, लकवा है, मिर्गी है, पीछे भी थे, आज भी हैं, चैलेंज है बहुत बड़ा। उनके आप बेस को देखें कि ज़्यादातर ऐसे लोग सर्दी के अंदर ज़्यादा